वेलकम बैक व्यूअर्स, अनदर व्लॉग। आज माशाल्लाह ग्रीन पैरट भी आ गए हैं हमारे केज में। ये देखें कितने प्यारे लग रहे हैं। वो जाता जाता है, ये उड़ता है। ये फीमेल है जो उड़ रही है। ये देखें, ये बहुत तंग करती है यहाँ पे ना हमें, कभी न्यू है ना इनके लिए। और इतना बड़ा केज मिल गया इनको। वो देखें, बेबी ये ले दिखा। ये देखें व्यूअर्स, ये हमारे इसमें बेबी है। नजर भी आए छोटा सा वो बैठा है, वो वाइट। बाकी भी दिखा। ये अंदर ये एग्स पे है, फिर एग्स देने वाली है, वो खराब हो गए थे। ये हमारे कॉकटेल बैठे हैं और ये हमारे पिजन्स हैं। इसने एग्स दिए हुए हैं इन्होंने, देखें उसने भी दिए हुए हैं। ये देखें, ये बैठा है हमारा कॉकटेल। ये पैरट दिखा, पैरट ये देखें, ये बैठे हैं खुश होके। देखें